लखनऊ में यूपी 100 की आपको बता दें कि गाड़ियों में जागते रहो सायरन की टेस्टिंग फेल साबित हुई है। कल ही हजरतगंज इलाके में जागते रहो का सायरन शुरू किया गया था, लेकिन कल ही सीबीआई कार्यालय के सामने चोरी की वारदात हो गई। देखिए, चोरी की वारदात हो गई। इसके साथ ही आकाश कैफे, दयाल मेडिकल में भी कल चोरी हो गई। सीसीटीवी कैमरे में चोरों की करतूत कैद हो गई। हैरानी की बात यह है कि हजरतगंज इलाके में जागते रहो सायरन की टेस्टिंग ही हुई और उसी इलाके में चोरियों की वारदात भी सामने आई। देखिए, चोर कैसे चोरी को अंजाम दे रहे हैं, यह आप अंदाजा लगा सकते हैं कि जहां पर सायरन का जो जागते रहो सायरन का जो टेस्टिंग हुई थी, उसी इलाके में चोरों ने हाथ साफ कर लिया। जागते रहो, बजता रहा सायरन, जागते रहो और इसी दौरान होती रही चोरियां। सोचिए, कई दुकानों के ताले टूट गए। ये पुलिस की, आप इसे लापरवाही कहेंगे या पुलिस का फेलियर कहेंगे, आप अंदाजा लगाइए। पहले आप देखिए क्या आवाजें लगती हैं। ये यूपी पुलिस का एक नई मुहिम है जो चोरों से निपटने के लिए, लोगों को जागरूक करने के लिए। देखिए, जागते रहो, सुनिए आप भी ये। जागते रहो, जागते रहो। चलिए, चोर जागते रहे, लगता है कि चोर जागते रहे और वो अपना काम कर भी गए। कई दुकानों के ताले टूट गए। विशाल हमारे साथ, हमारे सहयोगी और ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ गए। विशाल, जागते रहो अभियान चलाया पुलिस ने, सायरन भी बजाया, लेकिन लग रहा है कि सायरन भी फेल और चोर कहीं ना कहीं इसका फायदा उठाकर निकल गए। देखिए, बिल्कुल निश्चित तौर पर कह सकते हैं कि लखनऊ में जिस तरह से चोरी की वारदातें बढ़ी हैं, उसको रोकने के लिए लखनऊ पुलिस ने नया ट्रायल शुरू किया था। और सबसे अहम बात यह थी कि जिस इलाके में यह ट्रायल शुरू किया गया था, हजरतगंज इलाके में, वहीं पर जब ये ट्रायल चला तभी दुकानों में चोरों ने धावा बोला और 2 दुकानों में चोरी करी। ऐसे में ये कहा जा सकता है कि चोरी की वारदात पर लगाम लगाने के लिए भले ही नया ट्रायल शुरू किया था जिसमें सायरन बजता था, लेकिन उस सायरन का कोई फर्क नहीं पड़ा और चोरी जो है लगातार बदस्तूर जारी है। और सबसे अहम बात यह है कि ये जो चोरी है ये सीबीआई दफ्तर के ठीक सामने हुई है। तो ये अपने आप में कह सकते हैं कि बड़ा कह सकते हैं डिसएडवांटेज है पुलिस के सामने। और पुलिस को एक बड़ा चैलेंज दिया है चोरों ने, क्योंकि सीबीआई मुख्यालय के सामने अज्ञात चोरों ने 2 दुकानों का ताला तोड़कर गले में रखी हजारों रुपए की नकदी चुराई है। ऐसे में हालांकि सीसीटीवी फुटेज उनके आ गए हैं पुलिस के हाथ, पुलिस लगातार ढूंढ रही है, लेकिन जिस तरह से ये पूरी चोरी घटना हुई है उससे एक चीज बिल्कुल साफ है कि जो सायरन की जो टेस्टिंग थी वो पूरी तरह से फेल हो गई है और सायरन बजता रहा और चोरी की वारदात होती रही। ऐसे में ये कहा जा सकता है कि लखनऊ पुलिस का ये जो टेस्ट था ये उसी इलाके में फेल हो गया जिस इलाके में शुरुआत हुई थी। ऐसे में पूरे लखनऊ में ये कैसे शुरू होगा, इस पर भी अब सवालिया निशान खड़े हो गए हैं। लेकिन एक बड़ा सवाल है विशाल, तमाम कोशिशें की जा रही हैं यूपी के अंदर वारदातों को रोकने के लिए, चाहे वो लूट की वारदात हो, हत्या की घटनाएं हो, लगातार एनकाउंटर किए जा रहे हैं, बावजूद उसके असर अभी धरातल पर उस तरीके से दिख नहीं रहा है। इसकी वजह है क्या? देखिए, एक ही बिल्कुल साफ है कि जो चोरों के जो हौसले हैं वो बहुत ज्यादा बुलंद है और यही वजह है कि तमाम जगहों पर चोरी की वारदात हो रही है। कल भी हमने देखा कि हाईकोर्ट के जज के यहाँ चोरी हो गई, उसके बाद तमाम जगहों पर चोरी की घटना सामने आ रही है। उसके बाद कल जब पूरे शहर को मालूम था कि हजरतगंज इलाके में सायरन का जो ट्रायल है वो किया जा रहा है और पुलिस रात भर में सायरन बजाएगी अपनी गाड़ियों में, लेकिन उसके बावजूद भी चोरों ने निशाना बनाया तो हजरतगंज इलाके में, और वो भी सीबीआई दफ्तर के ठीक सामने 2 दुकानों का निशाना बनाया और हजारों रुपए की नकदी चुरा ले गए और बकायदा ताला तोड़ के अंदर गए, लॉकर से पैसा निकाला। तो ये अपने आप में कह सकते हैं कि जहां ये पूरी घटना हुई है नवल किशोर रोड पर, यहाँ पर ठीक सीबीआई का दफ्तर है और उसके सामने हुई है। साथ ही साथ मुख्य निर्वाचन अधिकारी उत्तर प्रदेश का भी कार्यालय मौजूद है पास में। तो ऐसे में ये बहुत पॉश इलाका है और अगर यहाँ पर ही चोरी हो जाती है वो भी तब जब पुलिस सायरन बजाती हुई जागते रहो का जो आवाज है वो निकाल रही है, उसके बावजूद भी ये कहा जा सकता है कि शायद अब इससे बड़ा चैलेंज शायद पुलिस के लिए नहीं हो सकता। चोर लगातार चोरी की वारदातों को अंजाम दे रहे हैं और लखनऊ पुलिस
भले ही कितने प्रयोग कर ले, लेकिन उन पर लगाम नहीं लग पा रही है। चलिए, शुक्रिया विशाल तमाम जानकारी के लिए। हमारे सहयोगी विशाल बता रहे थे कि देखिए क्या हो रहा है, यूपी पुलिस अपनी नई रणनीति बनाती है, लेकिन चोर उसका भी काट ढूंढ लेते हैं और उसकी बानगी देखने को मिली खुद लखनऊ के अंदर। वहां सायरन बजता रहा, जागते रहो, लेकिन टेस्टिंग ही फेल हो गई, कई दुकानों के ताले टूट गए।